घोषणा करता हूँ। प्रतियोगिता के बारे में जनपद सीतापुर में पुलिस अधीक्षक आर.प सिंह द्वारा 11वीं बटालियन पीएससी में लखनऊ जोन की 46वीं अंतर जनपदी लखनऊ जोन शूटिंग स्पोर्ट एवं राइफल रिवाल्वर पिस्टल शूटिंग एवं अलार्म एफिशिएंसी रेस प्रतियोगिता 2021 का शुभारंभ किया गया। इस दौरान क्षेत्राधिकारी, लाइसेंस प्रतिसाद निरीक्षक, शूटिंग कोच आदि उपस्थित रहे। उनकी 46वीं अंतर जनपदीय लखनऊ जोन शूटिंग स्पोर्ट्स एवं राइफल रिवॉल्वर पिस्टल शूटिंग एवं सीतापुर जनपद लखनऊ